अगर आप VN एडिटर यूज करते हो तो इस ट्रिक से फ्री में फॉन्ट्स, इफेक्ट्स एंड फिल्टर्स डाउनलोड कर सकते हो। जल्दी से वीडियो को सेव कर लो। इसके लिए सिंपली आप इंस्टाग्राम या क्रोम पर VN कोड सर्च कीजिए एंड अब आपको कई सारे एसेट्स मिल जाएंगे जिनमें उनका डिटेल्स होगा। फॉर एग्जाम्पल मुझे ये फॉन्ट्स डाउनलोड करना है तो मैं उसका स्क्रीनशॉट लूंगा और VN ऐप ओपन करके 3 डॉट्स पे क्लिक करूंगा और स्कैन आइकन पे टैप करूंगा। अब अपनी गैलरी से स्क्रीनशॉट को सेलेक्ट करूंगा और डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। डाउनलोड होने के बाद आप माई फॉन्ट्स में सारे फॉन्ट्स देख सकते हो एंड सेम प्रोसेस इफेक्ट्स एंड फिल्टर्स के लिए भी है। तो जल्दी से इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर कर